Hello guys, so coming to problem number 2 now in our next video. So let us again calculate x. In this 3 problems that are given in your book, it has been said that O is the center. Okay, so if O is the center, that means there is something that is related with your angle subtended by any angle at the periphery will subtend double its angle at the center. Okay, that you know already. So here if you see the first problem, the center is over here. So here the figure is given and it's clearly we can see again this cross like picture. So angles in same segment is also a cause. So if this is x degree, this will be x degree because they are coming from same segment AB. Angles in same segment are equal. First step. Second step, center is given. That means this is the diameter of the circle. Okay, so this part ABC is semicircle. So I can say angle in semicircle is a right angle or 90 degree. So if this is 40, this is 90, this will be 50 degree. Khatam. Next, let's take this one. Okay, here this is the center. If this is the center, this side and this side is equal, correct? So if this side and this side is equal, I can also say this side and this side is equal. Okay? Because this is radius, this is radius. So if this side and this side is equal, so I can say this is x degree. And if you see, this angle and this angle is coming from same segment, that is this segment. Right? So x will be equal to 62 degree because they are angles in same segment. Okay, next one, this one. I have to calculate this angle. This is a perfect problem for your theorem. If you see, the theorem diagram was like this. I'm drawing a simple one like this, right? So any such diagram which is having center over here, you will notice the first thing, how this angle is creating the angle at the center. Kaise jana hai? Aise jana hai na? First you hit the circumference like this and then come to the center. Here also same way. Okay, so this is the angle that you have to find out, and if you can get this angle, then half of this angle will be at the periphery. So this part is given. So 360 minus 80 minus 130. 130 plus 80 is 210. 360 minus 210 will be 150, right? Now if you see, this x degree is forming an angle of 150 degree at the center. X degree over here, this one is subtending an angle of 150 degree at the center. That means this angle is half of 150, that is 75 degree. Please write it down in proper steps and complete these 3 problems. Then we will come to problem number 3. So now we'll be doing the number 2 remaining 3 problems and number 3 1 and 2 problems. So if you see number 2, the first one, that is number 3 actually, this one, number 2 ka 3. Okay, if you see this problem, we have to find out this angle. Now this angle is at center, we can see directly. So what I'll try to find out its angle at periphery. Periphery ka angle nikalna hoga to aapko center se periphery tak jana hoga. If you have to calculate angle at center, you have to go from periphery to center after hitting the periphery. Okay, so how will I go to the periphery angle? Like this. Okay, like this again. If I want to find out x, I have to find out who has subtended x at center. Okay, so here I have found out, I first have to hit the circle, then go. Found out the angle like this. So this is the angle which has subtended x degree at center. Now do I know this angle? Yes, because this 75 degree is given and ABD is a straight line. So this is basically 105 degree. So if this is 105 degree, obviously this x degree will be double of 105 degree, that is 210 degree. Done. Let us see the next problem. Samajh mein aaya na ye wala? 210 degree, I have seen it in center, so I tried to find out the angle in periphery.
ठीक है, ऑपोजिट साइड में ही है तो 105, ये वाला जो एंगल है इसका डबल होगा ये वाला, ठीक है इसका डबल होगा, तो ये वाला कैसे पता चला 75 है, उससे 180 से माइनस कर दो क्योंकि स्ट्रेट लाइन है। नाउ इफ यू गो फॉर दिस वन, व्हाट यू डू सी, इफ यू गो फॉर दिस वन देन यू विल सी आई हैव टू फाइंड आउट दिस एंगल, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इफ आई हैव टू फाइंड आउट दिस एंगल आई विल जस्ट आई कैन सी सम एंगल एट सेंटर इज गिवन। Now I have to find out the angle at periphery. Here the angle was at the center and I have to find out the angle subtended at the center. Periphery का angle निकालना होगा तो periphery से आपको पहले circle को heat करना पड़ेगा ऐसे, ठीक है ऐसे heat करो, फिर center में जाओ आगे। So this is the angle that has to be subtended, right? So this is the angle that has to be found out. So x degree has subtended this angle. That means this is 2x. Correct. Now how much is it? AOB is a straight line. So this 2x will be 180 minus 135. That is 45 degree. So what is the value of x? If 45 degree is equal to 2x, x ka value kitna hoga? 22.5 degree. Theek hai? This is 22.5 degree. Okay. Next. Samajh mein aa gaya aapko? Ye wala problem mein humko सेंटर का एंगल निकालना था, इसीलिए सेंटर से सर्कल को हिट करके पेरिफेरी में आए थे। ये वाला प्रॉब्लम में हमको पेरिफेरी का एंगल निकालना था, इसीलिए पेरिफेरी में सर्कल को हिट करके, पेरिफेरी से सर्कल को हिट करके, पेरिफेरी से हम लोग रवाना हुए, यात्रा किए, करने के बाद सर्कल का जो सर्कमफेरेंस है उसको हिट करके फिर किधर हमको लौटना है, सेंटर में ही लौटना है। तो हम लोग सेंटर में लौटे तो देखे भाई ये वाला होगा 2x, लेकिन ये वाला एंगल तो हमको पता नहीं है, तो हमको कैसे पता चलेगा, क्योंकि ए ओ बी स्ट्रेट लाइन है, उसका जो सप्लीमेंटरी एंगल है वो तो मालूम है ना 135 डिग्री, तो निकाल लिया हमने ये, तो 2x हो गया 45, तो x हुआ 22.5, वही तो निकालने के लिए बोला है x डिग्री, है ना। अभी देखो ये वाला एंगल कौन सा निकालने के लिए बोला है, पेरीफेरी का एंगल। अभी पेरीफेरी से क्या करोगे आप लोग, पेरीफेरी से पहले ऐसे जाओगे, ठीक है पहले जाओगे ऐसे, देखो सेंटर में नहीं आ रहा है, सेंटर में नहीं आ रहा है, किसी दूसरे जगह पे जा रहा है, तो सेंटर में अगर नहीं आ रहा है तो ये सब ड्रॉ करके कुछ फायदा नहीं है, तो ये तो कुछ लोचा है, सिंपली ऐसे तो होगा नहीं ये वाला, ठीक है। अभी सेंटर में वाला देखो, सेंटर में कौन सा दिया हुआ है, सेंटर में ये वाला दिया हुआ है, इससे तो हम कुछ नहीं कर पाए, लेकिन सेंटर से हो सके कुछ कर दे, तो सेंटर से क्या करते हैं, सेंटर से पेरीफेरी तक जाते हैं, ठीक है इसमें भी सेंटर से पेरीफेरी तक जाते हैं, गए कुछ हो रहा है क्या, नहीं हो रहा, क्या करेंगे फिर, कुछ नहीं हो रहा तो क्या कर सकते, कैन आई डू समथिंग एक्स्ट्रा, कुछ अलग निकाल सकते हैं क्या इसमें, सोचो सोचो निकाल सकते हैं। यहाँ पे 90 डिग्री दिया हुआ है फिगर में है, तो यहाँ पे भी 90 होगा ना, ये 90 है ये 70 है, तो ये एंगल निकल के आएगा कि नहीं आएगा, आना चाहिए ना, अगर ये 70 है ये 70 है ये 90 है, तो 70 और 90 आपका आता है 160, तो ये एंगल कितना होगा 20 डिग्री, कुछ तो आया है ना, कुछ तो आया आपका। अभी देखो ये एंगल से हम लोग कुछ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कभी भी इसको ऐसे मत सोचो कि ये ऐसा है, मालूम है देखने में ऐसा लग रहा है बट ऐसा है नहीं, क्यों नहीं है, क्योंकि ये सेंटर तक है, ये कोई सेगमेंट से एंगल तो बन नहीं रहा है, कोई सेगमेंट से बन रहा है क्या, नहीं सेगमेंट से नहीं बन रहा है, तो वाला तो होगा नहीं, फिर कैसे कर सकते, सोचते हैं, एक काम करते हैं ये वाला एंगल थोड़ा देखते हैं, क्योंकि यही वाला एंगल है जो बचा है, बाकी सब एंगल तो निकाल लिए, ये भी 90 होगा ना, ये भी तो 90 होगा, यही वाला एंगल है जो अभी तक हम लोगों ने निकाला नहीं है, तो लेट अस सी, लेट अस फाइंड आउट व्हाट इज दिस एंगल। सो अगेन पेरिफेरी में धक्का मारो उसको सर्कमफेरेंस में, फिर चले जाओ सेंटर में ऐसे, ठीक है आगे, फिर इसको जाओ ऐसे, जाओ ऐसे, जाओ ऐसे, जाओ ऐसे, जाओ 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 जाओ, उसके बाद सेंटर में आ जाओ ऐसे फटाफट फटाफट, बन गया ना ये देखो, या फिर तक क्रॉक्स 70 डिग्री, ये वाला एंगल सेंटर में कितना डाल रहा है 70 डिग्री, ड्रॉ करो अपने आप से, यहां से रवाना होके सर्कमफेरेंस में हिट करो, हिट करने के बाद फिर से आप सेंटर में चले जाओ, सिंपली यहां से भी सेम काम करो, सेंटर में चले जाओ, आ रहा है 70 डिग्री, तो ये हो गया आपका 35 डिग्री, यह आपका 35 डिग्री है, ये 90 डिग्री मालूम है, तो ये कितना होगा निकालो, 180 माइनस 35 माइनस 90 विल बी 45 डिग्री, प्रॉब्लम खत्म, ठीक है। इसमें थोड़ा टाइम लगा, एक एक एंगल करके देखे, सेम फिलोसॉफी है, एरो देखे करते जाओ करते जाओ, आएगा ही आएगा, रफ में करो,
दिखाने का जरूरत नहीं है टीचर को, रफ में करके फिर काट दो, लेकिन तुम्हारे लिए तो इजी है ना, ऐसे करो ठीक है। ये वाला करते हैं, थ्री का नंबर वन, ये बहुत अच्छी तरीके से करो, अच्छा प्रॉब्लम था, देखो टाइम लगा, लगने दो, हमने किया सब एंगल एक एक करके चेक किया, फिर आ गया ना, आएगा ही आएगा, ऐसा कोई तो प्रॉब्लम तुमको देगा नहीं जो आएगा नहीं, है ना। नाउ लेट अस डू दिस प्रॉब्लम, लेट अस सी इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें हमको एक्स निकालना है ठीक है, और दिया हुआ है ये जो दो साइड है ना एडी एंड बीसी, दिस आर पैरेलल, तो देखो ये अगर 35 है ओके सो ये देखो ये भी 35 होगा ना, क्योंकि सेम सेगमेंट से आ रहा है, एबी से आ रहा है, देखो ये भी से आ रहा है, ये भी एबी से आ रहा है कि नहीं, सो ये दोनों 35 होगा। अभी ये एंगल क्या है, अल्टरनेट एंगल से ट्रांसवर्सल है बीडी और एडी पैरेलल बीसी, सो अल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल इन केस ऑफ पैरेलल लाइंस, सो ये हो गया आपका 35 डिग्री आंसर होगा एक्स का, खत्म। इजी था, सिर्फ देखो पैरेलल है, अगर किसी भी प्रॉब्लम में आपको जियोमेट्री में पैरेलल दिया जाता है सो दैट मींस यू ऑलवेज हैव टू कंसीडर दिस कॉन्सेप्ट ऑफ अल्टरनेट एंगल होगा, नहीं तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स होगा, ये दोनों में एक ना एक तो आपको काम आना ही आना है ठीक है, तो हमेशा वो याद रखना, ये दिया हुआ है तभी हमको समझ में आ गया अल्टरनेट या कॉरेस्पॉन्डिंग, कुछ ना कुछ तो फंडा होगा, और बाकी तो देखो क्रॉस टाइप का है तो एंगल्स इन सेम सेगमेंट तो आएगा। अभी ये वाला करते, इसमें देखो ये वाला एंगल निकालने के लिए दिया है, ये तो एकदम डायरेक्ट सिंपल क्वेश्चन था, ऐसे चलो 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 चलते जाओ निकालते जाओ निकालते जाओ, ये वाला एंगल निकालना है आपको, तो इसका आधा ये होगा, ये अगर 130 है ये कितना होगा 260, सो दिस विल अगेन बी 130 राइट, 230 क्योंकि 360 माइनस 130 विल बी 230 एंड दिस विल बी 115, 230 डिवाइडेड बाई 2, हाँ पेरिफेरी का पेरिफेरी में क्या होता है आधा होता है इसका, है ना, सेंटर का आधा होता है, हो गया आपका दो तीन नंबर सब हो गया। देखो कॉन्सेप्ट याद रखो कैसे हमने किया वो इंपॉर्टेंट है, चार प्रॉब्लम करो दस प्रॉब्लम करो इट डजेंट मैटर रियली, एक दिन में कोई कोई आदमी तो एक एक प्रॉब्लम करता है, लेकिन उसमें वो जो सीखता है ना वो आपको नेक्स्ट दिन में 40 प्रॉब्लम करने में आपको हेल्प करता है, और कोई कोई हो सकता है 10 प्रॉब्लम करे इसका उसका सोल्यूशन देख के हिंट देख के, उसमें कुछ फायदा नहीं है, देखो बुक का हिंट देख के कुछ फायदा नहीं, अपना मेथड बनाओ, अपना मेथड बनाओ और वो मेथड को अप्लाई करते जाओ करते जाओ करते जाओ तो आपका होगा, हिंट देख के ये वो देख के ऐसे तो होगा नहीं ठीक है, वो सब मत करो, अपना मेथड बनाओ, एक सिंपल मेथड बनाओ। आपको याद रखना पड़ेगा कि एक चीज आपको जहन में ला लो कि आपको सिंपल थ्योरम से सिंपल क्वेश्चन आने वाला है, ऐसा कोई क्वेश्चन तो आएगा नहीं जो थ्योरम में नहीं है। नाउ वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, सम प्रॉब्लम्स इन दिस एक्सरसाइज हैज बीन गिवन फ्रॉम सिमिलरिटी, ओके सो इफ यू हैवंट डन सिमिलरिटी ये यू कैन स्किप दोस प्रॉब्लम्स, उसको बड़ा करके गोला मार के रखो, सिमिलरिटी करने के बाद फिर वापस आओ, वो वाला प्रॉब्लम आराम से हो जाएगा ठीक है, वो सब पहले से मत सोचो ठीक है, ओके थैंक यू। इसके बाद हम लोग आएंगे नेक्स्ट वीडियो में, आपका बाकी सब प्रॉब्लम भी हम लोग करेंगे ठीक है, लेकिन धीरे धीरे कर लेंगे सब।